आप ये सुनकर पूरे हैरान हो जाएंगे कि जब भी आप छींक मारते हैं तो लोग आपको ब्लेस यू या गॉड ब्लेस यू क्यों बोलते हैं। नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप छींक मारते हैं तब जो आपका दिल होता है कुछ मिली सेकेंड्स के लिए धड़कना या अपना पूरा काम करना बिल्कुल बंद कर देता है। इसलिए लोग आपको बोलते हैं गॉड ब्लेस यू या ब्लेस यू। इससे कोई लेना देना नहीं है कि कोई आपको याद कर रहा है इसलिए आप छींक मार रहे हैं और आपको लोग ब्लेस यू या गॉड ब्लेस यू बोल रहे हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन बढ़िया लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। थैंक यू।